कोट कासम में माशाल्लाह तूफानी और मूसलाधार बारिश। अल्लाह ताला रहम करे, करम करे भाई। कोट कासम में मूसलाधार तूफानी बारिश का सिलसिला इस वक्त शुरू हो चुका है। तेज़ हवाओं के साथ मूसलाधार बारिश नहीं लगी, बस तेज़ हवाओं के साथ मूसलाधार बारिश का सिलसिला शुरू हो गया है कोट कासम में। इस वक्त आप देख सकते हो स्क्रीन पे बहुत तेज़ बारिशें हो रही है, तेज़ हवाओं के साथ बारिश हो रही है।